धीरे धीरे कंगाल बना देती है ये 11 आदतें। नंबर 1, बेड पर गंदी या फटी चादर होना। नंबर 2, घर में अपने ही परिवारों से लड़ते रहना। नंबर 3, मुख्य दरवाजे पर जूते चप्पल उतारना। नंबर 4, खाना खाकर थाली में ही हाथ धोना। नंबर 5, रात भर झूठे बर्तन घर में पड़े रहना। नंबर 6, घर की महिलाओं का खड़े खड़े बाल बांधना। नंबर 7, पर्स में किसी मृत व्यक्ति की तस्वीर रखना। नंबर 8, घर में टूटा हुआ शीशा रखना या इस्तेमाल करना। नंबर 9, पर्स में फालतू के पुराने बिल रखना।